البقرة آية نمبر 30 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون اور یاد کریں اس وقت کو جب آپ کے رب نے فرشتوں سے کہا کہ میں یقیناً زمین میں نائب بنانے والا ہوں تو انہوں نے کہا کہ کیا آپ اس میں بنائیں گے اسے جو اس میں فساد پھیلاتا ہے پھیلائے اور خون ریزی کرے اور ہم ہیں کہ آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں آپ کی حمد کے ساتھ اور آپ کی عظمت بیان کرتے ہیں فرمایا بے شک میں جانتا ہوں وہ جو تم نہیں جانتے آپ کے سامنے ایک آیت پیش کی گئی ہے اس آیت کا ربط پہلی آیتوں سے کیا ہے تو لوگوں نے مختلف باتیں پیش کی ہیں پہلی بات یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سے پہلے ظاہری نعمتوں کا تذکرہ کیا تھا اور اب یہاں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ چند آیتوں تک معنوی نعمتوں کا ذکر کرتا ہے معنوی نعمتیں علم ہیں دلی مسرتیں ہیں تو کچھ لوگوں نے کہا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس سے پہلے اپنی عبادت کی دعوت دی اور یہ فرمایا کہ اللہ خالق ہے مالک ہے رب ہے اس لیے تم ایک اللہ کی ہی عبادت کرو تو یہاں اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بتایا کہ اس اللہ نے تمہیں خلیفہ بنایا ہے زمین میں اس لیے صرف عبادت ہی نہیں بلکہ اس کی ہدایت کو بھی نافذ کرو تو کچھ لوگوں نے یہ کہا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا تو مدینہ منورہ میں دو طرح کے مخالفین تھے ایک وہ تھے جنہیں شروع شروع میں کچھ اشتباہ ہوا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت سے لیکن جوں وہ اشتباہ دور ہوتا گیا وہ اسلام میں داخل ہوتے گئے اور کچھ لوگ ایسے تھے جیسے یہود کی تکبر اور حسد کی وجہ سے وہ اسلام میں داخل نہ ہوئے اور وہ دائمی دشمن بنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تو اللہ تعالیٰ نے یہاں یہ بتایا ہے کہ فرشتوں کو اشتباہ ہوا لیکن جب یہ شبہ دور ہو گیا تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حوالے اپنے آپ کو کر دیا اور ابلیس وہ دائمی دشمن بن گیا شیطان تو یہ ہے پہلی جو آیتیں ہیں اس سے آج جو آیت شروع کی گئی اور اس کے بعد جو آیت آئیں گی ان میں ربط اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ اور یاد کریں اس وقت کو اذ یہ ظرف ہے ظرف زمان اور اذ اور اذا دو استعمال ہوتا ہے اذ عام طور پر ماضی کے لیے ہوتا ہے اذا مستقبل کے لیے ہوتا ہے اگرچہ شوقانی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے اپنی کتاب فتح القدیر میں کہ دونوں ایک دوسرے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے یعنی کبھی اذا ماضی کے لیے اور اذ مستقبل کے لیے استعمال ہوتا ہے لیکن عام طور پر یہ ہے کہ اذ ماضی کے لیے اور اذا یا مستقبل کے لیے
وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ, और याद करें उस वक्त को जब ईद आए तो उससे पहले फेल महरूफ होता है, याद करें उस वक्त को जब, याद करें उस वक्त को जब, قال ربك, फरमाया आपके रब ने, अल्लाह तबारक व तआला कलाम फरमाता है, जैसे सुनता है देखता है उसी तरह बोलता है, इरशादात हैं अल्लाह तबारक व तआला, और पूरा कुरान करीम अल्लाह तआला का कलाम, और अल्लाह तबारक व तआला के कलाम की दो नौयतें होती हैं, एक नौयत यह है कि सरगोशी करता है और एक नौयत यह है कि बुलंद आवाज से बोलता है, दोनों तरह के कलाम है अल्लाह तबारक व तआला के, और जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि क़यामत के दिन एक मुसलमान से अल्लाह ताला सरगोशी करेगा और उसके किसी को खबर नहीं, सिर्फ अल्लाह है और बंदा है, कहेगा तुमने ये किया ये किया ये किया, ये कहेगा हाँ ये किया, कहा जाओ दुनिया में छुपाए आज भी छुपाता हूँ जन्नत में जाओ, और एक काफिर तो उसको ऐलान करेगा कि फलां फलां ने ये जुर्म किया है और उसका जुर्म पूरी दुनिया वालों के सामने जाहिर होगा और वो दलील होगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कुरान करीम में फरमाया क़र्रबनाहु नजिया, नजिया सरगोशी कहते हैं, सरगोशी से गुफ्तगू करना, नादा हो फरमाया नादा ऐलान बुलंद आवाज़ से कहना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने गुफ्तगू की दोनों सूरतें अपनी किताब में इरशाद फरमाई। वइस क़ाल रब्बुक लिलमलाइका, रब का इस्तेमाल जब अंबिया अलैहिस्सलाम के ज़िम्न में आए तो उससे मुराद ख़ुसूसी रुबूबियत है, और जब रब अल्लाह तबारक व तआला कहे आम दूसरे सब लोगों के लिए तो फिर आम रुबूबियत मुराद है। आम रुबूबियत से मुराद ये है खिलाता है पिलाता है दुनिया की हर नेमत देता है काफिर को भी मोमिन को भी मुस्लिम को भी, और ख़ास रुबूबियत से मुराद यह है कि अल्लाह ताला तक़वा पैदा करता है खशियत अता करता है और ईमान मजबूत करता है, ये ख़ास रुबूबियत है अपने नेक बंदों के लिए। वइस क़ाल रब्बुक लिलमलाइका, और याद करो उस वक्त को जब आपके रब ने फरमाया फरिश्तों से, मलाइका मलक की जमा है, और ये अल्लाह तबारक व तआला के मखलूक हैं, अल्लाह ताला नूर से पैदा किया है, जो मुस्लिम शरीफ की हदीस है फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अल्लाह ताला ने फरिश्तों को नूर से पैदा किया, जिनों को आग से पैदा किया, और आदम को उससे पैदा किया जो तुम्हें बयान किया गया, ये फरमाया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो अल्लाह तबारक व तआला की ये नूरी मखलूक हैं जिनके अंदर नाफरमानी की सिफत नहीं, يفعلون ما يؤمرون لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون। अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानी नहीं कर सकते, अल्लाह ताला जिसका इन्हें हुक्म देता है वो बजा रहा है, इसके अंदर नहीं है नाफरमानी की सलाहियत। अल्लाह तबारक व तआला की वो मखलूक है जो अल्लाह तबारक व तआला ने सबके निज़ाम चलाने के लिए इन फरिश्तों को मुकर्रर किया है। मलक का असल माना अरबी ज़बान में पैगंबर क्या थे, पैगंबर क्या थे, फरिश्ता क्या थे, ये फरिश्ते हैं जो फरमाया अल्लाह तबारक व तआला कि अल्लाह ताला इंसानों में से भी पैगंबर मुंतखब करता है और फरिश्तों में से भी। सूरह हज में फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ, अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर इंसानों का तज़किरा करके जिक्र करके फरिश्तों के सामने ये इंसानों पर एहसान किया है कि इंसानों तुम्हारा जिक्र अल्लाह ताला ने मलए आला में किया जब तुम्हारा वजूद भी नहीं था, अभी इंसान का वजूद नहीं था और अल्लाह ताला ने फरिश्तों के सामने इंसानों का जिक्र किया, आदम और बनी आदम का जिक्र किया। وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً, कि बेशक मैं ज़मीन में
खलीफा बनाने वाला, जमीन में खलीफा बनाने वाला। ये अल्लाह तबारक व तआला ने बताया फरिश्तों को, क्यों बताया अल्लाह तबारक व तआला ने, तो कई बातें पेश की गई हैं। क्या अल्लाह तबारक व तआला ने बताया फरिश्तों को, खबर दी, चला दिया खलीफा बनाने की ज़मीन में मशवरे के लिए? तो अक्सर लोगों ने कहा कि मशवरा नहीं किया अल्लाह तबारक व तआला, इसलिए कि मशवरे की ज़रूरत ही नहीं। मशवरा उससे किया जाए, वो करे जिस पर मामलात पोशीदा हों। कोई काम करना हो तो नहीं जानता क्या करे क्या ना करे, क्या सही है क्या गलत है, और अल्लाह तबारक व तआला पर कोई चीज़ अल्लाह ताला से पोशीदा नहीं है, और अल्लाह तबारक व तआला अपने हुक्म में मोहताज नहीं है कि फरिश्तों से मशवरा। अल्लाह तबारक व तआला ने ये खबर दी, उनकी वो क्या जवाब देते हैं ये मालूम करने के लिए, या जो जवाब देंगे उसका जवाब देने के लिए फरिश्तों को बताया अल्लाह तबारक व तआला ने। हाँ, कुछ लोगों ने कहा है कि मशवरे के तौर पर अल्लाह ताला ने बताया, जबकि अल्लाह तबारक व तआला मशवरे का मोहताज नहीं है, लेकिन मशवरे की तालीम के लिए इंसानों को मशवरे की तालीम दे, जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं तो अल्लाह तबारक व तआला की वही नाज़िल हो रही है, तो मशवरे की कोई ज़रूरत नहीं। अल्लाह ताला का हुक्म आएगा, ये आप कीजिए मत कीजिए, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मशवरे का हुक्म दिया, वशाविरून फिल अम्र, आप उनसे मामले में मशवरा कीजिए, और इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मशवरा किया, तो मशवरे का अदब बताने के लिए, तालीम के लिए, वरना अल्लाह तबारक व तआला मशवरे के मोहताज नहीं, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी नहीं, इसलिए कि बराह रास्त आसमान से वही नाज़िल हो रही हो, तो मशवरे की तालीम के लिए। फरमाया अल्लाह ताला, इन्नी जाइलुन फिल अर्ज़ खलीफा, मैं ज़मीन में खलीफा बनाने वाला। खलीफा, इसमें बहुत शदीद इख्तलाफ है उलमाए किराम के दरमियान की खलीफा से मुराद क्या है। इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने राजे ये करार दिया है कि ज़मीन में अल्लाह तबारक व तआला इंसानों को आबाद करेगा, जो नस्ल दर नस्ल एक दूसरे के बाद आएंगे। खल्फ कहते हैं बाद को पीछे को, जो फरमाया अल्लाह तबारक व तआला दूसरे लोगों पर, वल्लज़ी जअलकुम खलाइफल अर्ज़, वही वो अल्लाह जिसने तुमको ज़मीन में बनाया एक दूसरे के बाद आने वाला, यानी एक नस्ल गई दूसरे आए, वो ख़त्म हुई दोस्त तीसरे आए, वो गए चौथे आए, ये है खलाइफ, खलीफा का मतलब। और यहाँ मुफ़रद जिक्र किया है, लेकिन उससे मुराद जमा है खलाइफ, ये है जो इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, दुनिया इसी से आबाद रहेगी, जब एक नस्ल एक सदी चली जाएगी, दो सदी आएगी, तीसरी सदी आएगी, चौथी आएगी, एक के बाद, ये है। और दूसरी बहुत सी आयतें जो अल्लाह ताला ने फरमाया इस मफहूम में, तो खलीफा से मुराद ये है। लेकिन सहाबे किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन ने और दूसरे मुफस्सिरीन किराम रहमतुल्लाह ने खलीफा से मुराद लिया है ज़मीन में अल्लाह तबारक व तआला की शरीयत को नाफिस करने वाला खलीफा। अब यहाँ पर ये इख्तलाफ हुआ है, और एक तफसीली बात है, खलीफा अल्लाह ताला ने खलीफा का खलीफती नहीं कहा, तो अल्लाह का कोई खलीफा हो सकता या नहीं हो सकता? अल्लाह की जगह जानशीन, खलीफा जानशीन को कहते हैं, खलीफा नायब को कहते हैं, उसके कायम मुकाम, तो इसलिए
अल्लाह तबारक व तआला का खलीफा कोई नहीं हो सकता। एक कौल यही है और यही इब्न क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने, इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने इसी को राज करार दिया है, इसी को राज करार दिया है कि अल्लाह का कोई खलीफा नहीं हो सकता, अल्लाह कोई खलीफा नहीं हो सकता। खलीफा का मतलब ये होगा कि वो गायब हो और अल्लाह गायब नहीं। इसलिए कि दुनिया में ये होता है कि जब एक ओहदे पर है, बादशाह है, जब वो मर जाता है तो उसकी जगह दूसरा आता है। अल्लाह ताला हयुल यमूत है तो उसका खलीफा कोई हो नहीं सकता। या वो सफर पे चला जाए, गायब हो जाए उस मुल्क से, कहीं और चला जाए, तो वो अपना जानशी मुकर्रर करके जाता है अपनी जगह। तो अल्लाह तबारक व तआला गायब भी नहीं हो सकता, वो तो हाजिर है। तो इसलिए उन्होंने ये कहा कि राजे यही है कि अल्लाह का खलीफा कोई नहीं हो सकता, अल्लाह का खलीफा कोई नहीं। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खलीफा हो सकता। और इसीलिए अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को एक आराबी ने कह दिया, ए अल्लाह के खलीफा, तो नाराज़ हो गए, कहा मुझे अल्लाह का खलीफा ना कहो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खलीफा कहो, यही मेरे इज्जत के लिए, फख्र के लिए काफ़ी है। तो अबूबकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने उस बदू को टोका और उसके इस कहने पे इनकार किया और फरमाया कि मैं अल्लाह का खलीफा नहीं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खलीफा। जिन लोगों ने कहा नहीं, खलीफा से मुराद यहाँ पर वो नहीं है, अल्लाह के खलीफा से मुराद ये है कि अल्लाह तबारक व तआला का हुक्म नाफिज करने वाला मालिक अल्लाह है, वो मौजूद है, हाकिम अल्लाह है, वो मौजूद है, कभी गायब होने वाला नहीं। मालिक हुक्म देने वाला अल्लाह है, जो हमेशा हमेशा रहेगा, हमेशा से हमेशा रहेगा। इनल हुक्म इल्ला लिल्लाह, तो फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने कि तमाम हुक्म सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ही के लिए और उसी के हाथ में है पैदा करना, उसी के हाथ में हुक्म देना। तो इसलिए खलीफा का मतलब ये है कि अल्लाह तबारक व तआला का की शरीयत को नाफिस करने वाला, वरना अल्लाह तबारक व तआला का खलीफा कोई नहीं हो सकता। तो ये है दो कौल जो आपके सामने पेश किया गया। पहला कौल यही है कि खलीफा से मुराद एक नस्ल के बाद दूसरी नस्ल आए और एक सदी के बाद दूसरी सदी आए और इस तरीके से ये दुनिया में इस्तेमरारियत रहे। ये खलीफा का मतलब जो अल्लाह ताला ने दूसरी आयतों में खलाइफ का है। और दूसरा मतलब ये है कि अल्लाह का खलीफा नहीं हो सकता कोई, इसलिए कि अल्लाह ताला हमेशा जिंदा और जिंदा रहेगा, कभी गायब नहीं हो सकता। तो अल्लाह ताला के खलीफा का मतलब यह है कि अल्लाह तबारक व तआला की शरीयत को नाफिज करने वाला मालिक वो है और ये बहैसियत नायब अल्लाह के हुक्म को नाफिज करने वाला है इसके दुनिया के अंदर। तो ये दोनों कौल हैं और दोनों पर उलमाए किराम ने बातें पेश की हैं। ये जो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इन्नी जाइलुन फिल अर्ज खलीफा, क़ालू अतजअलु फीहा मन युफ्तिदु फीहा व यस्फिकु दिमा, फरिश्तों ने कहा कि क्या आप उसमें खलीफा उसे बनाएंगे जो ज़मीन में फसाद करे और खूनरेजी करे। ये फरिश्तों को कैसे मालूम हुआ, फरिश्तों को कैसे मालूम हुआ कि ये मखलूक इंसान जिसे अल्लाह ताला इस दुनिया में खलीफा बनाएगा और वो फसाद ज़मीन में करेगा और खून बहाएगा पत्लोगारत के लिए। मुख्तलिफ बातें उलमाए किराम ने पेश की हैं, जो ज़्यादा रवायतें हैं जिसे इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, बसीर रहमतुल्लाह अलैह, मुजाहिद रहमतुल्लाह अलैह, क़तादा रहमतुल्लाह अलैह, इन सब ने जो नकल किया है वो ये कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को बता दिया था कि ये मखलूक के अंदर ये है कि वो फसाद फैलाएगी ज़मीन में और कत्ल वगैरह की। अगरचे यहाँ जिक्र नहीं किया अल्लाह तबारक व तआला, यहाँ जिक्र नहीं किया अल्लाह तबारक व तआला ने
यहाँ से आप में नहीं है, लेकिन अल्लाह ताला ने फरिश्तों को बता दिया था, इसलिए उन्होंने ये कहा कि क्या आप उसे ज़मीन में नायब बनाएंगे, खलीफा बनाएंगे, जो ज़मीन में फसाद फैलाए और कुदरती करे। दूसरा कौल ये है कि फरिश्तों को इल्म हुआ इंसानी फितरत और तबीयत की वजह से, जो उन्होंने उनकी खिलकत से समझा, जो फरमाया अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कि इन्हें वलकद खलकनल इंसान मिन सलसाली मिन हमई मसनून, कि हमने इंसान को पैदा किया है सड़ी हुई खनखनाती मिट्टी से, तो उससे उन्होंने समझा कि इंसान की तबीयत में यह है फसाद और खूनरेजी। तीसरा कौल यह है कि जब खलीफा कहा अल्लाह तबारक व तआला ने, तो इस लफ्ज़ से उन्होंने ये समझा कि इंसान ऐसा होगा, इसलिए कि खलीफा उसे कहते हैं जो लोगों के दरमियान फैसला भी करे, तो इसका मतलब कि लड़ाई होगी, मजालिम होंगे और गलत चीज़ें होंगी, तो फिर खलीफा फैसला करेंगे। इसी तरीके से कुछ लोगों ने कहा कि फरिश्तों को मालूम हुआ पहले लोग जो दुनिया में आबाद थे उनसे फरिश्तों को मालूम हुआ, वो है जिन, जो इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत सही है, उनकी अपनी रिवायत या हदीस नहीं है, कि इससे पहले इंसानों के आबाद होने से पहले ज़मीन में जिन आबाद थे, तो जिन ने खूब कत्ल वगारत की, खूब खूनरेजियाँ की, तो फरिश्तों ने उससे समझा कि जो उनकी जगह आएंगे इस ज़मीन में वो भी यही काम करेंगे, और अल्लाह ताला ने बताया है कि जिन ये इंसान से पहले पैदा हैं, जो फरमाया सूरह हिज्र में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वलकद खलकनल इंसान मिन सलसालिम मिन हमई मसनून वलजान खलकनाहु मिन कब्ल मिन नारिस समूम, सूरह हिज्र 26 और 27 नंबर में आयत में फरमाया अल्लाह ताला, और जिनों को हमने इससे इनसे पहले यानी इंसानों से पहले पैदा किया, लू वाली आग से हम जिनों को इससे पहले पैदा किया, तो पहले जिनों को पैदा किया, जिन ज़मीन में आबाद थे उन्होंने फसाद फैलाया, तो उसकी वजह से फरिश्तों ने यह समझा कि इसी तरह ये भी फसाद फैलाएंगे। कालू अज़ल फ़ीहा मैं युफ़सिदु फ़ीहा वयस्फ़िकु दिमा, उन्होंने कहा कि आप इसमें खलीफा बनाएंगे उन्हें जो इसमें फसाद फैलाए और खूनरेजी करे ज़मीन के अंदर। ये एतराज़ नहीं है, जिन लोगों ने कहा कि फरिश्तों ने एतराज़ किया है अल्लाह तबारक व तआला के फैसले पर, ये एतराज़ नहीं है, ये इस्तिफ़हाम है, ये एक सवाल है जो वो समझना चाहते हैं, हकीकत को जानना चाहते हैं कि ये अल्लाह क्या हिकमत है, क्या मसलहत है, क्या फ़ायदा है ऐसे लोगों को जो ज़मीन में फसाद फैलाए खूनरेजी करे उसको ज़मीन में नायब बनाने की और खलीफा बनाने की हिकमत क्या है। तो ये एतराज़ नहीं, ये हसद नहीं है, ये है जो फरिश्तों ने पूछा है, ये एक बात समझने के लिए, हिकमत को जानने के लिए ये सवाल किया है फरिश्तों ने, और फरमाया वनहनु नुसब्बिहु बिहम्दिका वनुक़द्दिसु लक, जबकि हम हैं और हम हैं कि आपके हम्द की पाकी बयान करते हैं, तस्ली बयान करते हैं और आपकी पाकी बयान करते हैं, हम हैं यानी हम तो फिर काफ़ी हैं खूनरेजी और फसाद, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि फरिश्तों ने गोया ये हसद किया कि इंसान ज़मीन में आबाद ना हो, उनकी जगह हमें आबाद किया जाए, ये एतराज़ नहीं होता। उन्होंने कहा कि इबादत मकसद है तो हम और फरिश्तों की तादाद बेशुमार है, जिसकी मिसाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिए कि रोज़ाना 70,000 बैत मामूर में जाते हैं और फिर उनकी बारी नहीं आती, तो उनकी तादाद अल्लाह ही जानता है, तो हम हैं ज़मीन में जो तेरे हम्द के साथ पाकी बयान करेंगे और तेरी तकदीस करेंगे बयान करेंगे। तस्बीह
कहते हैं अल्लाह तबारक व तआला को के नकायस और अयूब से पाक करार देना, बेऐब बेनक्स है अल्लाह तबारक व तआला। और हम्द कहते हैं अल्लाह तबारक व तआला की खूबियों और उसके कमालात का जिक्र करना। तो तस्बीह और हम्द दोनों मिलकर के तारीफ मुकम्मल होती है, इसलिए कि एक होती है मनफी चीज़ें, एक होती है मुस्बत चीज़ें। आपके अंदर ये बुराई नहीं, ये बुराई नहीं, ये बुराई नहीं, ये मनफी है। आपके अंदर ये अच्छाई है, ये अच्छाई, ये अच्छाई है। तो जब ये कहा जाए कि कोई बुराई नहीं, कोई ऐब नहीं, उन सबसे पाक करार दिया जाए, और ये कहा जाए हर खूबी है, तो फिर इस तरह तारीफ मुकम्मल होती है। इसलिए सुबहाना के साथ हम्द का जिक्र ज्यादा है, और रसूल अकरम सुबहानल्लाह बिहम्दी उसकी फ़ज़ाइल हम जानते हैं। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया सबसे अफजल कलाम, तो फरमाया अल्लाह को सबसे महबूब, तो फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि वो जो अल्लाह ताला ने अपने फरिश्तों के लिए मुंतखब किया है, सुबहानल्लाह बिहम्दी, सुबहानल्लाह बिहम्दी। तो फरिश्तों ने कहा कि हम तेरी हम्द के साथ तेरी पाकी बयान करते हैं। वह नुकद्दिसु लक, नुकद्दिसु का माना कुछ लोगों ने कहा नुमज्जिदु कह, तेरी बुजुर्गी बयान करते हैं। कुछ लोगों ने कहा नुअज़्ज़िमु कह, तेरी अजमत बयान करते हैं। और असल में तकदीस में है तत्हीर का माना, तकदीस के माना तत्हीर के हैं, जो इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह और दूसरों ने अहले लुगत में लिखा है। तो ये है नुकद्दिसु लक, और उसकी मुख्तलिफ ये तफसीर जो है पेश की गई जो उलमाए किराम ने लिखा है। इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला ने इसका माना लिखा नुसल्ली लक, नुसल्ली लक। और इसी तरीके से बाद ने कहा ला नासी वला नाती शैयन तकरहु, हम तेरी नाफरमानी नहीं करेंगे, करते हैं, और न वो काम करते हैं जो तुझे नापसंद है। तो तकदीस फरमाया अल्लाह ताला नुसब्बिहु बिहम्दिक व नुकद्दिसु लक, قال إني أعلم ما لا تعلمون, जवाब दिया अल्लाह तबारक व तआला ने इन्नी अलमु मा ला तअलमून, मैं जो जानता हूँ तुम नहीं जानते, मैं जो जानता हूँ तुम नहीं जानते। यह है जो अल्लाह तबारक व तआला ने जवाब दिया है। इसकी कई तफसीर पेश की गई है जो उलमाए किराम ने, एक जवाब मुख्तसर जामे जवाब, अल्लाह तबारक व तआला ने यह फरमाया है इन्नी अलमु मा ला तअलमून, ये बताने के लिए कि इस इंसानों को पैदा करके जिन मफासिद और बुराइयों का तुमने जिक्र किया है, ये जो मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते, कि इनमें अम्बिया अलैहिस्सलाम होंगे, रसूल होंगे, औलिया होंगे, इसार गुजार होंगे। इसलिए एक यहाँ मसला खड़ा हुआ कि कौन अफजल हैं, फरिश्ते अफजल हैं या नेक अम्बिया अलैहिस्सलाम और नेक बंदे अल्लाह के अफजल हैं। तो कुछ लोगों ने कहा कि फरिश्ते अफजल हैं, कुछ लोगों ने कहा कि अल्लाह तबारक व तआला के नेक बंदे सबसे अफजल हैं, और दोनों के अपने अपने दलाइल हैं। लेकिन इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने दोनों कौल को जमा किया है। उन्होंने कहा कि आगाज के एतबार से अफजल हैं फरिश्ते, और इंतहा के एतबार से अफजल हैं नेक इंसान, यानी दुनिया में अफजल हैं फरिश्ते, इसलिए कि वो अल्लाह की नाफरमानी कर ही नहीं सकते, नहीं करते, और इंतहा में अफजल हैं नेक अल्लाह तबारक व तआला के बंदे, इसलिए कि वो जन्नत में जाएंगे, और जन्नत में जब जाएंगे इसलिए फरिश्ते उनको जाएंगे सलाम करने के लिए, मुबारकबादी देने के लिए। तो अंजाम के एतबार से, इंतहा के एतबार से अफजल हैं अल्लाह के नेक बंदे, और आगाज के एतबार से अफजल हैं अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते। ये इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने इसको राजे करार दिया है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने जवाब दिया कि मैं जो जानता हूँ तुम नहीं जानते हो, जो चीज़ें मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते,
तो ये है जो अल्लाह ताला बताएगी, जिनमें अम्बिया अलैहिस्सलाम होंगे, रसूल होंगे, उलमा होंगे, नेक बंदे होंगे, इन्हीं इंसानों में जो फसाद नहीं फैलाएंगे, ज़मीन को आबाद करेंगे और खून रजी और कत्ल वगारगी को रोकेंगे। इसी तरीके से अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया इन्नी आलमु मा ला तअलमून, इसमें इसका भी जवाब हो गया कि नहनु सब्बिहु बिहम्दिका व नुक़द्दिसु लक। फरमाया अल्लाह ताला कि आप लोगों ने ये कहा कि हम तेरी हम्द के साथ पाकी बयान करते हैं और तेरी तकदीस बयान करते हैं, जो ये कहा तो मैं जो जानती हूँ आप लोग नहीं जानते, आप लोगों के साथ इबलीस भी है, इबलीस भी है जो पाकी बयान करता है और तस्वीर बयान करता था, तो फरिश्ते नहीं जानते वो क्या करेगा क्या होगा, मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ जो तुम नहीं जानते हो। ये है जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उन्हें जवाब दिया। और इसी तरीके से जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते, यानी मैं ये जानता हूँ कि ज़मीन में बनी आदम को ही आबाद होना ज़्यादा बेहतर है, तुम्हारे लिए आसमान है आबाद होना, ज़मीन तुम्हारे लिए ज़्यादा लायक और मुनासिब नहीं है, ये मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। दोनों ने कहा कि जब कत्ल व गारतगिरी करेंगे फसाद फैलाएंगे तो फिर क्यों वो ज़मीन में आबाद है, हमें काफ़ी है। तो उसका जवाब दिया अल्लाह ने जो मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते हो, कि तुम्हारा ज़मीन में आबाद होना बेहतर नहीं, बनी आदम का आबाद होना बेहतर है, ये मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। तो ये है चंद जवाब, चंद बातें जो यहाँ फरमाया है। फरमाया अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इन्नी आलमु मा ला तअलमून, बेशक मैं जो जानता हूँ तुम नहीं जानते, ये जवाब दिया अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने। यहाँ पर इसी तरीके से जो दूसरी बातें यहाँ पर पेश की गई वो ये है कि जो फरिश्तों और अल्लाह तबारक व तआला के दरमियान मुकालमा हुआ, इससे भी फरिश्तों की अहमियत का अंदाज़ा होता है, फरिश्तों की अहमियत उनकी अफजलियत का अंदाज़ा होता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों से ये मुकालमा किया है। और ये आज की बात जो पेश की गई, इनसे चंद बातें मालूम होती हैं, जो फ़वाद हैं इस आयत के वो फ़वाद आपके सामने पेश कर दिए जाएँ। ये बात बताकर कि अल्लाह तबारक व तआला के खलीफा हम नहीं हो सकते, हाँ अल्लाह हमारा खलीफा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से साबित है, बहुत सी हदीस है। जब हम सफर पे जाते हैं क्या कहते हैं, जो दुआ बताइए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, اللهم انت الصاحب انت الصاحب في السفر والخليفه في الاهل والخليفه في الاهل, तो इलाही हमारा सफर में साथी है और हमारा हमारे बाल बच्चों में नायब है। तो इंसान का बंदों का अल्लाह तबारक व तआला खलीफा है, यानी अब इंसान जब घर में नहीं है सफर कर रहा है तो अब जो वो शख्स जो अपने बच्चों की देख रेख करता अल्लाह तबारक व तआला को अपनी जगह छोड़ के जाता है कि अल्लाह तू मेरे घर में बाल बच्चों में खलीफा है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया है। इसी तरीके से रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब दज्जाल का तज़किरा किया तो फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुस्लिम शरीफ मुत्तफ़क़ हदीस है, जो दुआ है सफ़र की मुत्तफ़क़ है, बुखारी मुस्लिम की हदीस है, ये भी बुखारी शरीफ की हदीस है, दज्जाल के बारे में फरमाया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि अगर दज्जाल निकल गया मैं मौजूद हूँ तो मैं हूँ जिम्मेदार, मैं नहीं बटूंगा, और अगर मैं ना हूँ नहीं हूँ और दज्जाल आया है तो हर शख्स खुद जिम्मेदार है, खुद उससे लड़े। हाँ ऐसे वक्त में अल्लाह तबारक व तआला होगा मेरी जगह मेरे बंदों का, वल्लाहु खलीफती अला कुल्ले मोमिन, ये फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं नहीं रहूँगा तो अल्लाह तबारक व तआला मेरी जगह मोमिन के लिए इन दज्जाल से निपटेगा जो सही मोमिन, ये फरमाया रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी तरीके से
रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू सलमा रज़ी अल्लाह तआला के लिए दुआ मांगी, जो शहीद हुए हम जानते हैं, उनका वाकया लंबा है। तो उन्होंने कहा अल्लाहुम्म अग़फिर ले अबी सलमा वरफ़ा दरजतहु फिल महदियीन व अख़लिफ़हु फी अहली व अख़लिफ़हु फी अहली, ऐ अल्लाह तू अबू सलमा को बख्श दे और उनके दर्जे को महदियों में बुलंद फरमा दे और उनके बाल बच्चों में तू उनका जानशीन हो जा, नायब बन जा। ये बाल बच्चों की देख तुम्हें उनकी दुनिया शहीद होकर चले गए, तू उनका जानशीन होगा। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया है कि अल्लाह के खलीफा उस माये से हम नहीं हो सकते, अल्लाह सुबारक व तआला इंसानों के काम आता है और तमाम काम करता है। ये है जो आपके सामने बात पेश की गई और ये बात जो आइंदा आएगी, ये फरिश्तों ने अपने आप को हवाले कर दिया। दो शुरू में बात पेश की, दो तरह के लोग, एक को कुछ शुबे होते हैं फिर वो चीज़ ख़त्म हो जाती है और फिर अपने आप को हवाले कर देते हैं, ये फरिश्ते थे। और दूसरे वो इसलिए लोग इस्लाम में दाखिल होते चले गए, दूसरे वो थे यहूद जो दुश्मनी पे उतरते चले गए इब्लीस की तरह हसद का कबूल की वजह से। ये आज की बातें जो पेश की गई, जो इन इस एक आयत से फ़वाद मिले वो चंद फ़ायदे आपके सामने पेश कर दिए जाएँ। पहली बात वो ये है कि इससे उलमाए किराम ने निकाला है कि मुसलमानों का खलीफा मुकर्रर करना फ़र्द है जो रब की शरीयत के मुताबिक फ़ैसला करे। और खलीफा पर यह है कि फरमाए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुसूसियात हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंबिया इस्लाम में इसराइल में नबी वो आते थे, खलीफा होते थे, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये आखिरी खलीफा हैं। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिलाफत क़यामत तक के लिए, क़यामत तक के लिए है, और अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खलीफा होंगे क़यामत तक, जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। तो पहली बात जो फ़ायदा इससे मिला ये कि मुसलमानों को एक खलीफा मुकर्रर करना ये फ़र्ज है जो अल्लाह की शरीयत को नाफिज करे। दूसरी बात इससे ये मालूम हुई कि जो न जानता हो, जो न जानता हो उसे सवाल करना चाहिए जो जानता है उसे। बस अहले इल्म से पूछो अगर तुम नहीं जानते हो। तो इसलिए फरिश्तों को इल्म नहीं था, उन्होंने अल्लाह तबारक तआला से पूछा मालूम करने के लिए, ये अल्लाह तबारक तआला से उन्होंने पूछा। तो जिसे इल्म ना हो उसे चाहिए कि उससे पूछे जिसके पास इल्म है, और ऐसा नहीं कि जिसके पास इल्म नहीं उसे पूछे, तो ऐसा होगा गुमराह होगा, खुद भी गुमराह होगा दूसरों को गुमराह करेगा। तीसरी बात यह मालूम है कि सवाल करने वाले को डांटना नहीं, और अच्छी अंदाज से नरमी से जवाब देना, जो अल्लाह तबारक अच्छे अंदाज से उनके इस सवाल का जवाब दिया। और फिर इससे आदम अलैहिस्सलाम की अहमियत, फजीलत, शरफ मालूम हुआ। इसलिए कि खलीफा से मुराद अक्सर मुफस्सिरीन किराम रहमतुल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम लिया है। हज़रत मख़शरी रहमतुल्लाह अलैह ने इतराज़ किया है कि आदम नहीं मुराद हो सकते, इसलिए कि अगर खलीफा कहा तो उन्होंने कहा कि ज़मीन फसाद फैलाएंगे, तो आदम नहीं ज़मीन फसाद फैलाने वाले, तो इसलिए उन्होंने कहा कि यहाँ खलीफा से मुराद आदम नहीं है, जिनसे बनी जो आदम है बनी आदम ये मुराद है। ये रमखशरी हम तो एहसास किया, लेकिन अक्सर मुफस्सिर किराम रहमतुल्लाह ने, साहब किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन ने खलीफा से मुराद आदम अलैहिस्सलाम। तो इससे आदम अलैहिस्सलाम की अज़मत, उनकी फजीलत मालूम हुई। और इसी तरीके से मामलात में मशवरा, मशवरा की तालीम भी दी गई, उसका अदब सिखाया गया, तो इससे बात मालूम हुई। और अल्लाह तबारक व तआला कितना एहसान करता है अपने बंदों पर, वो भी इस आयत में बात मालूम हुई कि अल्लाह ताला ने इंसानों के वजूद से पहले ही इंसानों का तज़किरा मले आला में किया और फरिश्तों के सामने। यह है आज की बात जो आपके सामने पेश की गई, इन्हीं चंद बातों में इक्तफा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौलाना मुहम्मदिन वला आलिही वसहबी।